हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। अब आज हम लेके चलते हैं एक नोकिया का सेट। ये चार्ज नहीं हो रहा है, तो इसमें चार्जिंग पिन देखो कैसे डालते हैं। पहले चेक कर लेते हैं चार्ज हो रहा है कि नहीं हो रहा। देखो ये चार्ज नहीं हो रहा है। इसमें हमने चार्ज लगा के भी देख लिया, चालू है, देखो चार्ज नहीं हो रहा है। तो इसमें हम पिन कैसे डालते हैं ये आपको बताते हैं। पहले इसको खोल लेते हैं, सेट को ओपन कर लेते हैं। देखो इसमें एक भी पेज है नहीं है, इसको ओपन करते हैं। ठीक है, ये सेट खुल गया है। अब इसमें हम चार्जिंग पिन डालते हैं। मेरी हॉट गन अभी ख़राब हो चुकी है, तो मैं अभी देखो लाइटर से पिन डाल के बताता हूँ आपको लाइटर से पिन कैसे डलती है। ये हमारा लाइटर है, इससे अभी पिन डाल के दिखाएंगे हम आपको। ये हमारा लाइटर है, देखो अभी छोटा करके दिखा देते हैं हम आपको। ये हमारा लाइटर है। अभी हमारी हॉट गन ख़राब हो चुकी है, तो हम अब इससे पिन डाल के दिखाएंगे। ठीक है, झूम कर देते हैं। अब देखो इससे अभी दिखाएंगे पिन डाल के। स्टार्ट करते हैं। अभी हमने निकाल दी पिन, ये पिन निकल चुकी है। अब दूसरी फंसाएंगे इसमें, हम दूसरी फंसाते हैं इसमें। फ्रेंड्स अब इसके हम देखो प्रिंट साफ करते हैं, प्रिंट साफ करेंगे बिल्कुल। हाँ देखो इसके प्रिंट साफ। 5 रुपए की सिम आती है ये, जो हम तुम्हें देते हैं, और इसमें रिचार्ज डालते हैं। फिर जैसे कि ये प्रिंट साफ हो गए हैं। अब न्यू पिन निकालते हैं। हमें कंपनी 150 रुपये रिटर्न दे रही है, और 299 ये नई पिन निकाल चुकी है। इस पर हम पेस्ट लगाएंगे, थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे इस पर हम। और पेस्ट लगाने के बाद इस पर हम थोड़ा सा शोल्डर वाल लगाएंगे। इस पर थोड़ा सा ये शोल्डर वाल लगा लिया थोड़ा सा। अब इस पर हम ये शोल्डर वाल लगाने के बाद ये लग गया। अब मोबाइल में इसको लगाते हैं दोबारा लाइटर के द्वारा। ठीक है, अब इसको पिन को लगाते हैं हम लाइटर के द्वारा। देखो 1 मिनट बस। ये लग चुकी है दोस्तों ये लग चुकी है पिन। अब देखो चेक करके बताते हैं चालू हुई कि नहीं है, सक्सेस है कि नहीं। ठीक दोस्तों, अब इसको हम चेक करते हैं पिन सही बैठी है कि नहीं बैठी। दोस्तों 1 सेकंड बस। इसको लगाया, इसको लगाया और ये हमने पिन लगाई। और इसको हम चेक कर लेते हैं चार्ज हो